दोस्तों अगर आपके फ़ोन में भी आवाज़ नहीं आ रही है, आपने सारे ट्रिक अप्लाई कर लिए फिर भी आपके फ़ोन से आवाज़ नहीं आ रही है, तो ऐसी कंडीशन में आपको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तो इस समस्या को ठीक करने के लिए आपको अपने फ़ोन में कुछ सेटिंग को करना होगा, जिसे अप्लाई करने के बाद आपके फ़ोन से आवाज़ आनी चालू हो जाएगी। तो दोस्तों इसका पहला तरीका है कि आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। फ़ोन की सेटिंग ओपन करने के बाद गाइस आपको यहाँ पर साउंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पर देख ही सकते हैं, यहाँ पर 4 वॉल्यूम का ऑप्शन शो हो रहे हैं। तो इन चारों ऑप्शन को आपको 90% 100% यहाँ से कर देना है, जिससे अगर आपके फ़ोन में कुछ इस प्रकार से ये वॉल्यूम होता है तो आपके फ़ोन के स्पीकर बहुत ही कम काम करता है, यानी कि बहुत ही कम आवाज़ आती है। और अगर आपके फ़ोन से ये ऑफ होता है तो आपके फ़ोन में कभी भी आवाज़ नहीं आएगी। तो दोस्तों इसे आपको 90% या 100% कर देना है। इन चारों ऑप्शन को आपको यहाँ से फुल कर देना है। इसे करने के बाद गाइस आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो हो रहा है डू नॉट डिस्टर्ब। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस कभी कभी क्या होता है कि हमारे फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन होता है। इसे ऑन होने की वजह से हमारे फ़ोन में जो भी एसएमएस आते हैं और जो भी कॉल आते हैं उसका साउंड हमारे फ़ोन से नहीं आता है। तो दोस्तों अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन है तो इसे आपको ऑफ कर देना है और आपके फ़ोन से आवाज़ आनी बंद हो जाती है। और इसका दूसरा तरीका है कि दोस्तों आपके फ़ोन का जो ईयरफोन का जैक होता है उसमें कभी कभी डस्ट भर जाती है, जिससे मोबाइल सिस्टम को ऐसा लगता है कि इससे ईयरफोन कनेक्ट है और इसकी वजह से आपके फ़ोन का जो ईयरफोन का सिंबल है वो आने लगता है। तो दोस्तों इस समस्या को ठीक करने के लिए आपको अपने फ़ोन का जो ईयरफोन का जैक होता है उसे साफ़ करना होगा। तो दोस्तों उसे साफ़ करने के लिए आप ईयरबड या फिर एयरपिन ले सकते हैं और उसे अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। और उसे अच्छे से साफ़ करने के बाद गाइस आपको ईयरफोन लेना है और 3 से 4 बार उसमें ईयरफोन लगाना है और निकालना है। ऐसा करने से आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो काम करने लगेगा और ईयरफोन मोड का ऑप्शन हट जाएगा। लेकिन दोस्तों इसके बावजूद भी आपके फ़ोन से ईयरफोन मोड का ऑप्शन नहीं हटता है तो आपको तीसरा तरीका अपनाना होगा। तीसरा तरीका अपनाने के लिए आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद दोस्तों आपको इस सर्च बार में सर्च करना है डिसेबल हेडफोन। इतना सर्च करने के बाद आपके सामने ये वाली एप्लीकेशन शो हो जाएगी। सिंपली दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है और इसे इंस्टॉल करके इसे ओपन कर लेना है। तो दोस्तों आप देख ही सकते हैं इस एप्लीकेशन का इंटरफेस आपके सामने शो हो गया है। तो कुछ इस प्रकार से इस एप्लीकेशन का इंटरफेस है। तो गाइस आप यहाँ देख ही सकते हैं, यहाँ पर आपको 2 ऑप्शन शो हो रही हैं। पहला ऑप्शन हेडफोन का ऑप्शन और दूसरा ऑप्शन फ़ोन का स्पीकर का ऑप्शन। तो दोस्तों हमें अपने फ़ोन का स्पीकर को चालू करना है और हेडफोन ऑप्शन को हटाना है। तो हेडफोन ऑप्शन को हटाने के लिए हमें इस रेड वाले बटन पर एक बार क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद हमारा जो रेड वाला बटन ग्रीन कलर का हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हम अपने फ़ोन के स्पीकर को आसानी से हटा सकते हैं। दोस्तों इतना करने के बाद आपके फ़ोन से आवाज़ आनी चालू हो जाएगी और जो आपके फ़ोन में ईयरफोन मोड का ऑप्शन है वो हट जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप अपने फ़ोन का स्पीकर चालू कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही बेल आइकन को दबा के प्रेस कर लेना, जिससे आने वाली लेटेस्ट हेल्पफुल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें।